माता जी। हेलो दोस्तों, ये देखिए स्प्लेंडर प्लस है और ये पुराना मॉडल है, लगभग 19 मॉडल है। और इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, गियर डाल के जैसे चलाते हैं तो हल्की हल्की कट कट की आवाज़ आती है क्लच में से, जैसे कि बेरिंग क्रैंक का ख़राब हो गया हो या कोई नट ढीला हो गया हो, वैसे तरीके से आवाज़ आती है। तो इन्होंने और कहीं मैकेनिक को दिखाई थी तो उसने क्लच खोल के, यानी कि क्लच प्लेट नहीं खोली थी उसने, खाली कवर खोल के उनने ऐसी चेक करके यूँ हिला के हल्का सा और बता दिया कि इंजन करवाना पड़ेगा। और इनकी ये बाइक हैगी। आपने कहाँ दिखाई थी बाइक? धारोड़ा में दिखाई। तो मिस्त्री ने क्या कही थी? बोला पूरा इंजन खुलेगा, उसके बाद क्रैंक की बेरिंग डलेगी। क्रैंक का बेरिंग खराब बताया था ना? खराब बताया था, इसलिए मैंने मना कर दिया। वैसे ही लिया है भाई के पास। भाई के पास आओ दोस्तों, बहुत बढ़िया काम करता है भाई। ये देखिए, हमने पूरी अच्छी तरीके से चेक भी कर लिया क्लच खोल के। क्लच प्लेट भी अच्छी है और अप सेंटर, इसके नट बोल्ट भी ओके हैं, सब अच्छे लिख रहे हैं टाइट। और जो क्रैंक का बेरिंग होता है वो भी हिला के चेक कर लिया है। और ये गियर सापड़ वाला भी चेक कर लिया है जिसमें क्लच कटोरा फिट होता है। लेकिन इन सब के बेरिंग अच्छे हैं, यानी कि सब कुछ कमी सही है। लेकिन ये गियर चेंजिंग जो होती है ना, गियर चेंजिंग पत्ती बोलते हैं, ये इसका बेरिंग ख़राब है। तो ये ख़राब हो गया था, इसकी वजह से गियर डाल के जैसे चला रहे हैं ना तो